الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ یہ سورہ تطفیف کی ابتدائی آیتیں ہیں جو میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی اس کا تھوڑا سا بیان میں نے پچھلے جمعہ میں بھی کیا تھا. روایات میں آتا ہے کہ جب رسول کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے ہجرت کرتے تو آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ اہل مدینہ, اس وقت تو وہ مدینہ کی بستی یثرب کہلاتی تھی, تو اس بستی کے اندر لوگوں میں عام عادت تھی ناپ تول میں کمی کرنے کی. یعنی جب کوئی شخص کوئی چیز بیچتا تو جتنے وزن کی چیز بیچی ہے اس میں ڈنڈی مار جاتا تھا اور اس کو اتنے وزن سے کم چیز دیتا تھا, اور اگر وہی شخص اس کو کسی سے کچھ لینا ہو تو پوری طرح پورا پورا ایک ایک حبا ایک دانہ بھی چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتا تھا. تو یہ ناپ تول میں کمی کی بیماری وہاں یثرب میں, مدینہ طیبہ کی بستی میں, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے بہت عام تھی. اس پر یہ آیات کریمہ نازل ہوئی اور اللہ تعالی نے فرمایا کہ افسوس ہے ان لوگوں پر. اس کے دو ترجمے کیے جا سکتے ہیں, ایک یہ کہ افسوس ہے ان لوگوں پر اور دوسرا یہ کہ عذاب ہے ان لوگوں کے لیے جو ناپ تول میں کمی کرتے ہیں. اور پھر آگے یہ فرمایا کہ الذین اذا اکتالو علی الناس یستوفون, جب اپنا حق لینے کا وقت آتا ہے تو یہ لوگ پورا پورا وصول کرتے ہیں, اس میں ذرہ برابر کمی کو گوارا نہیں کرتے. وَإِذَا کالوہم او وزنوہم, اور اگر کسی کو ناپ کر یا تول کر کوئی چیز دینی ہو تو یخسرون, اس میں کمی کر جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کے لیے عذاب ہے,
اور پھر فرمایا کہ الا یظن اولئک انہم مبعوثون لیوم عظیم، کیا ان لوگوں کو یہ خیال نہیں ہے، خیال نہیں آتا کہ ایک دن ایک بڑے عظیم دن کے وقت عظیم دن میں ان کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا. یوم یقوم الناس لرب العالمین، اس دن جبکہ سارے انسان رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوں گے. اور کھڑے ہونے کا معنی یہ کہ ان کو اپنے سارے اعمال اور اقوال ہر چیز کا حساب دینا ہو. تو ان کے لیے اس وقت کیا راستہ ہوگا جو دنیا میں یہ حرکت کر رہے ہیں کہ لوگوں کو اس کا حق پورا نہیں دیتے، اپنا حق پورا لے لیتے ہیں، اس وقت ان کا کیا انجام ہوگا؟ پھر آگے اس کی کچھ تفصیل بھی بیان فرمائی ہے جو انشاءاللہ میں آگے عرض کروں گا. لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ ان آیات کریمہ میں ان لوگوں کی شدید مذمت کی گئی ہے اور ان کو عذاب کی دھمکی دی گئی ہے جنہوں نے اپنے اور دوسروں کے لیے دوہرے پیمانے بنا رکھے. یعنی اپنا وقت آئے تو اس اپنے حق میں ذرہ برابر کمی کی گنجائش نہ چھوڑیں، اور دوسرے کو اس کا حق دینے کا وقت آئے تو اس کے حق میں کمی کریں، اس کے حق کو پورا پورا ادا نہ کریں. یہ دوہرے پیمانے جنہوں نے بنائے ہوئے ہیں، اپنے لیے کچھ اور پیمانہ اور دوسروں کے لیے کوئی اور پیمانہ، ان کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں شدید مذمت بیان فرمائی ہے اور بتایا کہ وہ شدید عذاب کے مستحق ہے. اور اگرچہ لفظ تو ناپ تول کا استعمال ہوا ہے، لیکن ناپ عموماً اس زمانے میں کوئی چیز کسی سے لینے یا دینے کا پیمانہ یہی چیزیں ہوتی تھیں. ایک کیل ہوتا تھا، یعنی کوئی پیمانہ، جیسے ایک برتن بنا لیا، اس برتن کو سا کہتے تھے، تو اس میں ناپ کر آٹا وغیرہ یا گندم فروخت کیا جاتا تھا، اور دوسری بعض چیزوں کو تول کر فروخت کیا جاتا تھا. تو یہی دو طریقے تھے عام طور پر حقوق کے لینے اور دینے کے. لیکن ظاہر بات ہے کہ مسئلہ جو ہے وہ اس سے زیادہ عام ہے. مخصوص صرف ناپ تول میں کمی نہیں ہے، بلکہ مقصد یہ ہے کہ جب دوسرے کا حق دینے کا موقع آئے تو آدمی اس کو پورا پورا حق دے اور اپنے حق میں آدمی اگر تھوڑی بہت چشم پوشی سے بھی کام لے لے تو اچھی بات ہے، فضیلت کی بات ہے. لیکن یہ کرنا کہ اپنے لیے تو پورا پورا حق لینا ہے اور دوسرے کے لیے حق میں ڈنڈی مارنا ہے، یہ ہے خطرناک بات. اور افسوس ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر یہ بات بہت زیادہ رواج پا گئی ہے. آدمی آج کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر جگہ اس بات کا چلن ہے کہ لوگ اپنے حقوق کو حاصل کرنے کے لیے انجمنیں بناتے ہیں، تحفظ حقوق مزدوران، تحفظ حقوق نسوان وغیرہ وغیرہ. لیکن میرے ذمے کیا فرائض ہیں اس کی طرف متوجہ نہیں. یہ ایک بہت بڑی عظیم ہدایت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیات میں عطا فرمائی ہے. حقوق، چاہے وہ اللہ کے حقوق ہوں، اللہ تعالیٰ کے حقوق ہوں، چاہے وہ بندوں کے حقوق ہوں، جب ان حقوق کو دینے کا وقت آئے تو آدمی پورا پورا دے، اس میں کمی نہ کرے. مثلا اللہ تعالیٰ کا حق ہے کہ نماز پڑھی جائے. اب نماز کا ایک خاص طریقہ ہے اور اس کے کچھ آداب ہیں. آدمی نماز کو اس طریقے سے پڑھے جو مسنون طریقہ ہے، جو اس کے آداب ہیں ان کو پورا ادا کرے،
तो उसने नमाज का हक कम से कम अपना अदा कर दिया अल्लाह ताला के सामने। लेकिन अगर जल्दी जल्दी पढ़ा, तू चल में आया और रुकू भी पूरा सही से नहीं हुआ, सजदा पूरा नहीं हुआ, आराम से खड़े भी नहीं हुए, तो यह हक में कमी हो गई और अल्लाह का हक पूरा अदा नहीं किया। और अल्लाह ताला से जो मांगते हो कि या अल्लाह मुझे रिज़्क दे दे, या अल्लाह मुझे फला चीज दे दे, लेकिन जब अल्लाह ताला का हक अदा करने का वक्त आता है तो उसमें डंडी मार जाते हो, यानी नमाज को पूरी तरह अदा नहीं करते। हजरत फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने एक शख्स ने नमाज इस तरह पढ़ी कि जल्दी जल्दी पढ़ी, उसका हक अदा ना किया, तो आपने फरमाया कि लकद तफ़्फ़ता, तुमने नापतोल में कमी की है। उसके ऊपर भी नापतोल में कमी का आपने इतलाक फरमाया। और हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, लिकुल्लि शैइन वफाउन व तफ़्फ़ीत, हर चीज में है पूरा हक देना या हक में कमी करना, यह हर चीज में। और हमारे माशरे के अंदर बंदों के हुकूक में खासतौर पर आदमी यह चाहता है कि मुझे तो पूरा हक मिले, लेकिन दूसरे का जो हक है वो अदा करने में कोताही करता है। एक शख्स है जो मुलाजिम है कहीं पर, तो उसने अपना वक्त, मसलन 8 घंटे की ड्यूटी है, तो 8 घंटे का वक्त उसने बेचा हुआ। अगर वो उस 8 घंटे के बजाय वक्त में कमी करे, यानी देर से पहुंचे या जल्दी उठ जाए, या जो वक्त मुलाजमत का है उसे मुलाजमत का काम करने के बजाय अपना जाती काम करना शुरू कर दे, तो ये भी तकलीफ है। इसके लिए भी ये आयतें, उसके ऊपर भी इतलाक किया जाता है। आदमी को चाहिए कि फिर अपने एक एक मिनट की हिफाजत करके जो हक है वो अदा करे। जैसे मैं अर्ज कर रहा था कि आजकल लोगों को ये हदीस तो बहुत याद होती है कि मजदूर की मजदूरी उसका पसीना खुश्क होने से पहले अदा कर दो, लेकिन खुद मजदूर कभी ये नहीं देखता कि पसीना निकला भी कि नहीं निकला, यानी जो वक्त उसको देना चाहिए था वो दिया कि नहीं दिया, और जो जिस तरह काम करना चाहिए था उस तरह नहीं किया। आज हमारे सरकारी दफ्तरों का हाल देख लो, तालीमी इदारों का हाल देख लो, मुअल्लिम हैं, उस्ताद हैं, पढ़ाने वाले हैं, तालीम देने वाले हैं, लेकिन जितना वक्त देना चाहिए तालिब इल्म को उतना वक्त नहीं देते। या अगर कोई कोई किसी जगह और मुलाजमत कर रहा है तो ड्यूटी के औकात में अपने जाती काम करते रहते हैं, यहां तक कि ड्यूटी के औकात में अगर आदमी के जिम्मे काम है और उस वक्त वो कोई इबादत का काम करना शुरू करे, तिलावत करे मसलन या जिक्र करे, वो जायज नहीं उसके लिए, क्योंकि जिस काम के लिए उसको मुलाजिम रखा गया है, जिसकी वो उजरत वसूल कर रहा है, उसको आदमी जो है वो दूसरे के लिए दूसरे काम में सर्व कर रहा है। अल्लाह ताला ऐसी तिलावत को कबूल नहीं फरमाता कि जो दूसरे का हक मार कर की गई। और आजकल तो इसका रिवाज बहुत ज्यादा है कि लोग झूठी मेडिकल रिपोर्ट्स पेश करके छुट्टियां लेते हैं। अब इसमें डबल गुनाह कि आप तनख्वाह तो ले रहा हो पूरी और झूठी और जाली रिपोर्ट तैयार करके और अपनी छुट्टी लो, उसमें जालसाजी का भी गुनाह है, झूठ का भी गुनाह है, और जाहिर है जिससे रिपोर्ट ली जाती है वो भी अल्लाह के लिए नहीं देता, लिल्ला फिल्ला, वो कुछ उसको रिश्वत देनी पड़ती है, तो रिश्वत का गुनाह अलग, जो तनख्वाह हासिल हुई वो तनख्वाह का वो हिस्सा हराम हो गया, वो हराम का लुकमा पेट में जा रहा है। तो मुलाजमत हो, तिजारत हो, ज़राअत हो, जिसमें भी इंसान का जो फर्ज है उसको अदा करना, ये अगर ना करेगा तो वो हराम काम करेगा, रिज्क हराम होगा। इसी तरह
मियां बीवी का ताल्लुक है, तो अब शौहर यह चाहे कि मेरे हुकूक तो पूरे अदा हों, बीवी से मुतालबा करता है ऐसी बातों का भी जो शरण उसके जिम्मे वाजिब नहीं, लेकिन मुतालबा है कि मैं शौहर हूं तुम्हें मुझे मेरा हक अदा करना होगा। और खुद वो बीवी का कितना हक अदा कर रहा है इसका ध्यान नहीं। लोग जो है बीवी का भी हाल है कि बस औकात बीवी जो है वो अपने हुकूक तो पूरे मांगती है लेकिन शौहर का हक अदा करने के लिए तैयार नहीं। हर एक अपने अपने, मेरे सामने एक मियां बीवी का झगड़ा आया तो बीवी साहिबा ने मेरा एक छोटा सा रिसाला है बीवी के हुकूक वो पढ़ लिए थे। तो अब वो पढ़ने के नतीजे में वो कहती है कि जी देखो मुफ्ती साहब ने ये हुकूक मेरे बयान किए हैं उसमें, तो वो अब शौहर साहब जो हैं वो उसके ऊपर उनके दरमियान तनाजा खड़ा हो गया। तो वो कहती है जी मुफ्ती साहब, तो मेरे पास आया तो मैंने कहा भाई मैंने एक और रिसाला भी लिखा है उसका नाम है शौहर के हुकूक, तो सिर्फ बीवी के हुकूक ही नहीं लिखे शौहर के हुकूक भी लिखे। तो ये समझना कि बस एक तरफ से मैं अपना बुरा हक ले लूं और दूसरे का न दूं, ये दोहरे पैमाने कायम करना, ये है तकफीफ, यह है गुनाह। आज देखो सियासत में भी हुकूमत में जो है वो कहता है मेरा हुक्म मानना ये कौम का फर्ज है, मेरा हुक्म मानो। और ये बात कि भाई अगर कोई शख्स सही बात कहे तो उसको तस्लीम कर लो, ये फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अनु जैसा हुक्मरान खलीफा खलीफा वक्त जिसकी आधी दुनिया से ज्यादा पर हुकूमत, एक खुतबे के दौरान एक औरत खड़े होकर कहते एतराज कर देती है तो बजाय इसके कि उसको ये कहा जाए कि ये जो है ये मेरी मुखालिफ है और मेरा वो कर रही है, ये इसके बजाय हजरत फारूक आजम सर झुका देते। एक मरतब हजरत फारूक आजम ये कह रहे थे कि भाई लोग जो है बहुत बड़ा बहुत बहुत ज्यादा मेहर बांध देते हैं तो ये अच्छी बात नहीं है, ज्यादा मेहर नहीं बांधना चाहिए औरतों के लिए, बल्कि इतना बांधना चाहिए जितनी आदमी के सितात हो। तो एक औरत खड़ी हो, उसने बाद में उसने कहा कि हजरत अमीरुल मोमिनीन साहब आप कह रहे थे कि औरतों का मेहर जो है वो कम रखना चाहिए, कुरान ने तो औरतों के मेहर के लिए किनतार का लफ्ज इस्तेमाल किया है यानी ढेर माल का ढेर, तो आप कुरान तो कहता है कि माल का ढेर और आप कह रहे हैं कि कम करो मेहर। तो बजाय इसके कि फारूक आजम उसके ऊपर कुछ नाराज होते फरमाया कि आज मुझे पता चला कि एक बूढ़ी औरत भी मुझसे ज्यादा कुरान जानती है, मुझसे ज्यादा कुरान जानती है, और मैं इस्तगफार करता हूं और अपने कौल से रुजू करता हूं। तो यह है हुक्मरान। और दूसरी तरफ आजकल हिजबे मुखालिफ हिजबे इख्तलाफ वो हर वक्त चाहती है कि हुकूमत पर तनकीद करे और तनकीद के अंदर भी जो है वो हद से गुजरने का मामला इख्तियार करती है। तो ये अपना हक पूरा वसूल करो और दूसरे का हक पूरा ना दो, ये इसमें ये भी दाखिल है। जिंदगी के हर शोबे में जहां जहां भी इंसान के जिम्मे कोई हक वाजिब होता है तो उसका काम यह है। और देखो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर एक को उसके मुनासिब तालीम दी है। कुरान करीम वो एक हदीस में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो शख्स अल्लाह ताला को बहुत पसंद है जो समहन इज़ा बा समहन इज़ा इश्तरा समहन इज़ा इक्तवा, वो शख्स कि जब कोई चीज फरोख्त करे कोई चीज बेचे तो उस वक्त भी नरम हो, ये ना हो कि बस मैं एक दाम पर जमकर बैठ गया हूं
कोई आदमी अगर मुझसे थोड़ी बहुत रियायत मांगता है तो मैं देने को बिल्कुल तैयार नहीं हूं, बल्कि नरम हो, देखे कि भाई कोई शख्स आया है जरूरतमंद है, उसके पास इतने पैसे नहीं है, रियायत कर दे। समहन इजाफा, समहन इजरा, जब कोई चीज खरीदे तो उस वक्त भी नरमी का मामला करे। क्या माना कि नरमी का मामला इस तरह करे कि पैसे पैसे पर जान न दे। बहुत से खरीदार खासतौर से हमारे मुआशरे में ऐसे होते हैं कि जो बेचने वाले को मजबूर करते हैं कि वो कमी करे, इसरार करते हैं, इतना इशार करते हैं, इतना इशार करते हैं कि वो रिच हो जाता है, और उसके नतीजे में क्या भाई किस तरह बला टालू तो कुछ कमी कर दी उसने, उसके बला टालने के लिए, क्योंकि इशार बहुत ज्यादा। तो ये शख्स फुकाहे किराम ने लिखा है कि अगर इस वजह से किसी शख्स ने पैसों में कमी कर दी कि ये उसके सर पर मुसल्लती हो गया और रिच कर दिया, उसका दिल नहीं चाह रहा था कम करने का, उसकी खुशदिली नहीं थी, मगर उसकी खुशदिली के बगैर उसने इस वजह से कम कर दिया कि ये शख्स तो मेरे दर पर मुजल्लत हो गया है, तो अब इसको किसी तरह टालू। तो ऐसी सूरत में जो कमी है वो इसके लिए हलाल नहीं, क्योंकि खुशदिली के बगैर, किसी मुसलमान की खुशदिली के बगैर उसका कोई माल हलाल नहीं होता। तो इस वास्ते ज्यादा जिच कर देना, ज्यादा इसरार करना, यह भी खरीदार के हक में अच्छा नहीं। तो हर एक को तालीम ये दी है, बेचने वाले को ये तालीम दी है भाई तुम भी रियायत से काम लो, और खरीदार को ये तालीम दी है कि तुम पैसे पैसों पर जान न दो, बल्कि उसको तुम अगर कोई शख्स कम नहीं कर रहा तो ये नहीं कि तुम उसके पीछे पड़ जाओ। एक आध मरतबा किसी का ना भी हुक्म कर दो वो तो कोई बात नहीं है, लेकिन इसरार करना और इसरार इस दर्जा करना कि वो जिच हो जाए, ये हराम है, नाजायज है। समहन इरक्तदा, जब अपना हक वसूल करने का वक्त आए तो आदमी नरमी से कर मामला करे। कोई आदमी के किसी के ऊपर कर्ज है और वो बेचारा तंगदस्त है, दे नहीं सकता, तो उसके साथ नरमी का मामला कर ले, उसको कुछ थोड़ी सी मोहलत दे दे, कुछ कमी कर दे। सहाबे कराम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह सीखा था। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में तशरीफ फरमाते तो दो सहाबी थे, एक हजरत काब रजी अल्लाह तआला अन्हु और दूसरे हजरत अबू हजरत रजी अल्लाह तआला अन्हु। इन दोनों के दरमियान मस्जिद में कुछ झगड़ा हो रहा, झगड़ा के माना यह कि जरा तकरार हो रही थी। असल में हजरत काब के ऊपर कुछ देन था, हजरत काब को कुछ देना था इब्न अबी हजरत, तो वो मांग रहे थे उनसे, वो कह रहे थे भाई मेरे पास अभी गुंजाइश नहीं है या कुछ ऐसे उधर कर रहे थे। तो इनके दरमियान जरा तकरार थी होने लगी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मकान था मुबारक, वो मस्जिद नबवी के बिल्कुल साथ था, तो आपको आवाजें कान में आई, तो वो पूछा भाई क्या किस्सा है, तो मालूम हुआ कि हजरत इब्न अबी हजरत जो है वो ये कह रहे हैं कि भाई मैं अभी नहीं देता, और काब कह रहे हैं कि मुझे मेरा कर्जा अदा करो। तो आपने उस वक्त हजरत काब को इशारा करके कहा कि ऐसे इशारा करके कि आधा कर दो अपना, यानी तुम्हारा जितना हक है उससे आधा कर दो इनके लिए। बस इतना सुनना था, हजरत काब ने कहा कि मैंने कर दिया। इस वास्ते के रसूल करीम सर्वे दो आलम सला, ये कोई फर्ज नहीं था, लेकिन उनको नरमी की तलखीन फरमाई कि भाई तुम इनको आधा करो और उनसे कहो कि अभी दे दो, आधा अभी दे दो। तो इस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम दी और तरबियत दी साहबे किराम की कि जब उनको हक देने का वक्त आए तो पूरा पूरा हक देने की कोशिश करें, और जब लेने का वक्त आए तो नरमी का मामला करें। तो यह है असल मोमिन का काम कि अल्लाह तबारक व तआला ये जज्बा पैदा फरमा दे हमारे अंदर, तो हमारे सारे बहुत से मसाइल जो हैं वो हल हो जाएं।
ये जो दोहरे पैमाने हमने बना रखे हैं ये हमारे लिए फसाद का दरिया है। हदीस में ये एक हदीस में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद है कि जो कौम तफ्तीश में मुबतला होती है, यानी यही नाप तोल में कमी करना या हक को कम अदा करना, हक में कमी करना, जो कौम इसमें मुबतला होती है तो उसका रिज्क जो है वो उठा लिया जाता है, रिज्क उठा लिया जाता है। अब ये रिज्क उठाने के एक माना तो ये है कि भाई वैसे ही कम हो गया, इफलास हो गया, मफलिस हो गया, लेकिन एक दूसरे माना भी है भाई कि चाहे पैसे तो बहुत सारे हों लेकिन पैसे का फायदा नहीं हो रहा, बीमारी आ गई, हादसा हो गया, सारा पैसा जो है वो डॉक्टरों के पास चला गया, हादसा हो गया तो वो उनके पास चला गया, मुकदमा खड़ा हो गया तो वकीलों की फीस देनी पड़ी, ये हो जाता है। और तीसरा ये कि आदमी के पास रिस्क हो भी लेकिन रुकावटें पैदा हो जाए। आज आप देखो कि आज हम जिस निजाम में जकड़े हुए हैं, कोई शख्स भी अपने रिस्क को सही आजादी के साथ इस्तेमाल करने की पोजीशन में नहीं। आपको अगर अपने पैसे से कोई फायदा उठाना है तो हजार पाबंदियां आपके ऊपर आएगी, इतना टैक्स दो और टैक्स से बचने के लिए रिश्वतें दो, झूठ बोलो, दफ्तरों के चक्कर लगाओ, उसके बगैर अपने माल से फायदा नहीं उठा सकते। तो ये भी रिस्क उठा लिया गया, यानी रिस्क की जो मनफात है उसका जो फायदा है वो उठा लिया गया। इस वजह से उठाया गया कि दोहरे पैमाने हमने बना रखे। हर एक आदमी दूसरे को देखता है कि वो ठीक हो जाए, अपने आप को नहीं देखता कि मैं ठीक हो जाऊं। अगर माशरे की इस्लाह के लिए कोई चलता है तो उसका मतलब ये होता है कि मैं तो ठीक ठाक आदमी हूं, दूसरों के लिए इस्लाह करने के लिए मैं चला हूं। वो कभी अपने गरीबान में मुंह डालकर नहीं देखता कि मैं किस जगह खड़ा हूं और मुझे किस इस्लाह की जरूरत है। अल्लाह ताला ये ज़हनियत हमारे दिल में पैदा फरमा दे, और उसके लिए पैदा करने का रास्ता क्या है कुरान करीम में खुद बता दे। अला यज़ुन्नु उलाइका अन्नहुम मबऊसून लियौमिन अज़ीम, क्या उनको ये ख्याल नहीं आता कि एक दिन वो जाके अपने परवरदिगार के सामने खड़े होंगे और अपने एक एक कौल फेल का उनको हिसाब देना होगा। तो सारी मुसीबत यहां से है कि वो उस दिन का तसव्वुर, उसका इस्तेज़ार, उसका ध्यान हमारे कुलूब में नहीं होता। नतीजा यह कि हम दूसरों के हक मारते हैं और दूसरों के हकूक में कमी करते हैं। तो अपने हर रास्ता यही है कि हर आदमी अपने गरीबान में मुंह डालकर अपनी हालत पर गौर करे, मैं क्या कर रहा हूं, किस जगह मुझसे गलती हो रही, किस जगह मैं हक में कमी कर रहा हूं, उसको कोशिश करके उसको दूर करने की करने पर लग जाए। दूसरों की फिक्र कि दूसरे क्या कर रहे हैं, वो अपने अमाल के जवाब दे हैं, लेकिन तुम्हारा काम यह है कि तुम अपने आप को ठीक करो। अगर तुम किसी के हक की तलफी कर रहे हो तो उससे बाज आओ और उससे अपनी इस्लाह करने की कोशिश करो। अगर हर आदमी यह सोचने लगे तो इंशाल्लाह चिराग से चिराग जलेगा और माशरे की इस्लाह होगी। लेकिन अगर हम अपने फराइज से गाफिल रहे और बस हकूक ही मांगते रहे तो फिर तो ये वही अजाब हम पर मुसल्लत रहेगा जो आज हम पर तारी है। अल्लाह तबारक व तआला इससे हमें नजात अता फरमाए, अपनी इस्लाह की फिक्र अता फरमाए, आखिरत का की जवाबदेही का एहसास और ध्यान हमारे दिलों में पैदा फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।